हेलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम जानेंगे आस्था काइंड सिरप के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इस सिरप का यूज मुख्य रूप से सूखी खांसी के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। खांसी, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, एलर्जी के लक्षण या इनसे जुड़ी किसी प्रकार की कोई भी समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस सिरप की एमआरपी के बारे में। तो इस सिरप की एमआरपी 110 रुपये होती है, जो समय के अनुसार कम या ज़्यादा होती रहती है और यह 100 ml की पैकिंग में होता है। इस सिरप का निर्माण लाइफ मैनकाइंड कंपनी द्वारा किया जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में। तो इस सिरप में मुख्य रूप से टर्बुटाइलिन सल्फेट 1.25 mg, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, गुआइफिनिसिन 50 mg होता है और यह सभी कॉम्बिनेशन आपको पर 5 ml में मिल जाएगा। आस्था काइंड सिरप किन किन समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है और इस सिरप के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। आस्था काइंड सिरप एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है जिसका उपयोग मुख्य रूप से सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, एलर्जी के लक्षणों जैसी समस्याओं के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है और यह दवा एक शुगर फ्री दवा होती है। सूखी खांसी जिसे नॉन प्रोक्टिवेटेड कफ या बलगम भी कहा जाता है, ऐसी खांसी जिसमें कफ या बलगम नहीं बनता है, तो ऐसी खांसी में भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। सामान्य एलर्जी के लक्षण सर्दी, जुखाम, छींके आना, नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना, गले में खरांश, गले में खुजली, गले में सूजन या इरिटेशन जैसी किसी प्रकार की कोई भी समस्या होती है तो ऐसी सभी समस्याओं से राहत पाने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। श्वास लेने में परेशानी होना, श्वास का फूलना, श्वास नली में सूजन, गले और श्वास नली में जो कफ या बलगम जम जाती है तो उस कफ या बलगम को पतला कर ढीला करने में मदद करता है, जो खांसी के जरिए आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी होती है जो आमतौर से कुछ ही मिनटों में खांसी, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, एलर्जी के लक्षण जैसी सभी समस्याओं से राहत देने का काम करती है। खांसी के साथ साथ जो गले और सीने में घबराहट होने लगती है, गले और सीने में अकड़न या जकड़न जैसी किसी प्रकार की कोई भी समस्या होती है तो ऐसी सभी समस्याओं से राहत पाने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फेफड़ों में बलगम जम जाना या कफ जम जाना, सांस लेने में परेशानी होना, फेफड़ों से घरघराहट जैसी आवाज़ें आना, जलन होना या इनसे जुड़ी किसी प्रकार की कोई भी समस्या है तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आस्था काइंड सिरप सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, एलर्जी के लक्षण सर्दी, जुखाम, छींके आना, आँखों से पानी आना, नाक से पानी आना, कफ या बलगम जमने जैसी किसी प्रकार की कोई भी समस्या है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप की डोज के बारे में। वैसे तो इस सिरप की डोज आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस्तेमाल करें क्योंकि इस सिरप की डोज आयु, वजन, किस प्रकार की समस्या है यह देखकर इस्तेमाल कराई जाती है। एक सामान्य व्यक्ति की इस सिरप की डोज 10 ml सुबह और 10 ml शाम को खाना खाने के बाद इस्तेमाल करा सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट के बारे में। वैसे तो इस सिरप का कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता है। किसी किसी को यूज करने से उल्टी आना, चक्कर आना, नींद लगना, घबराहट होना, सिर दर्द, कमजोरी जैसी कुछ समस्याएं नज़र आ सकती हैं तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। वैसे तो ये समस्या अपने आप ही ठीक हो जाएंगी। अगर इनमें से कोई भी समस्या बढ़ने लगे तो आप अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। आस्था काइंड सिरप का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और इस सिरप का इस्तेमाल आप अपने डॉक्टर की देखरेख में ही करें। आशा करता हूँ कि आपको आस्था काइंड सिरप की संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आपको कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।